अगर आप घर में ये जानवर पालते हैं तो आपकी किस्मत बदल जाएगी। हाँ, इन जानवरों में बरकत रखी गई है। पहले नंबर पर है बकरी पालना। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बकरी की इज्जत करो, इसकी मिट्टी झाड़ो क्योंकि ये जन्नती जानवर है। एक और मकाम पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तुम बकरी पालो, इसमें बरकत है। इसके अलावा आपने फरमाया कि जिस घर में बकरी होती है वहाँ मोहताजी के 70 दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। नंबर 2 पर है मुर्गा पालना। जो शख्स अपने घर में मुर्गा पालेगा तो उस घर में कभी जादू असर नहीं करेगा। नंबर 3 ऊँट पालना। जो शख्स ऊँट पालेगा तो उसकी इज्जत में दिन ब दिन इजाफा होता रहेगा। नंबर 4 पर है घोड़ा पालना। जो शख्स घोड़ा पालेगा तो जिस तरह घोड़े की पेशानी में अल्लाह ने खैर रखी है, इसी तरह उस शख्स के लिए दुनिया और आखिरत में खैर होगी। क्या आप इनमें से किसी जानवर को